निजुक्ति दाबी रे जमीहरा लोकंक धारणा एनटीपीसी को ट्रेन रे कोयला परिवहन संपूर्ण बंद। एनटीपीसी द्वारा क्षतिग्रस्त होइतिबा 6टी परिवार निजुक्ति पई दीर्घ वर्ष हेब दाबी करि आसुथिले एवं मात्र एनटीपीसी कर्तृपक्ष कर्णपात करू नथिले। तेबे 2016 रे अनुष्ठित सप्तम आरपीडीसी बैठक रे 6टी परिवार को निजुक्ति देबा पई स्वतंत्र चिठी अनुगुल जिला प्रशासन तरफ एनटीपीसी को करा जायतला। मात्र जिला प्रशासन और लोकप्रतिनिधि चिठी को एनटीपीसी कर्तृपक्ष गुरुत्व दे नथिले। 6 वर्षरू अधिक समय बीती जाइतिले मध्य एनटीपीसी कर्तृपक्ष निजुक्ति दे नथिबारु बाध्य होई सेमाने क्षतिग्रस्त माने 6टी परिवार अनुगुल जिला एनटीपीसी थाना आंबपाड़ छक रेल लाइन रे धारणा रे बसिछंती। एनटीपीसी अवहेलारू क्षतिग्रस्त जमीहरा प्रजा माने निजुक्ति वंचित थिबा बेले ट्रेन चलाचल संपूर्ण बंद रही। जब एनटीपीसी जाओ जो एनटीपीसी को तुम्हें कलेक्टर ऑफिस जाओ जो कलेक्टर ऑफिस जाओ जो हम कहो एनटीपीसी तुम्हें जाओ बहुत दिन दौड़ीजु आमर दाबी रहिबो जे पर्यंत एनटीपीसी हम कथा न बुझी जे पर्यंत जारी एड बसी रहिबो। कलेक्टर निजे नोटिस करथिले कि हमर नियुक्ति दिया जाऊ स्थायी नियुक्ति दिया जाऊ तापर भी एनटीपीसी अवहेला करिकि ता समय को अतिबाहित करि आसी।